मेरा तो सच्ची दिमाग खराब हो गया है। मीशो ने इतने घटिया और बकवास कपड़े भेजे हैं ना कि मेरी अंदर आत्मा की खोपड़ी तक हिल गई है। पता नहीं ये लोग ऐसा क्यों करते हैं। ये सुनहरा वाला देखो, कहने को ही गोल्डन है, आया एकदम बकवास है। अब जिस अरमान से मैंने ये काला सूट मंगवाया था ना, मीशो ने उतने ही काले मन से भेजा है, बिल्कुल भी मत लेना। अब ये कहने को तो क्या लग रहा था, पर देखने में तो भाई क्या ही लग रहा है। अब जिंदगी मेरी बेरंग हो रखी है और कुर्ते में दो दो रंग आ रहे हैं भाई, बिल्कुल अच्छा नहीं है। और ये वाला देखो, ऊपर का तो ठीक आया पर नीचे का ऐसा क्यों है। लिंक के लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना या पिन कमेंट पर करोगे क्या।